जी, अस्सलाम वालेकुम गाइस व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। उम्मीद करता हूँ ठीक ठाक खैरियत से होंगे। ये शराब है, ठीक है? कफ शराब, कफ का मतलब होता है खांसी के लिए होता है, ठीक है? खांसी को बोलते हैं कफ, ओके? तो ये खांसी के लिए है, ठीक है? गला यानी ख़राब हो, ठीक है? खांसी वगैरह हो, तो ये कफ सिर्फ इस्तेमाल करते हैं। ये प्रोस्पान इसका नाम है, ठीक है? शराब, प्रोस्पान, ओके? तो ये 100 ml का है, ठीक है? तो ये बहुत अच्छी मेडिसिन, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो अगर नए हैं तो फॉलो करें, सब्सक्राइब करें और लाइक करें, सब्सक्राइब करें, सपोर्ट करें, मेहरबानी। ओके, थैंक्स, गुड बाय।